हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। आज हम बात करेंगे अपने सर्दी जुकाम खांसी के बारे में। तो आजकल सर्दियों के मौसम में जब ठंड लग जाती है तो ये 3-4 दिन के लिए जुकाम सर्दी खांसी बहुत ही परेशान करती है। और खांसते खांसते इतना आदमी थक जाता है कि उसके पसलियों में छाती में बहुत दर्द होता है। तो इसका घरेलू उपाय क्या है कि हमारे घर में शहद सबके पास ही होता है। तो अदरक और शहद और काली मिर्च इन तीनों का मिश्रण करके हम 2 चम्मच शहद, 1 चम्मच उसमें अदरक का रस डालें और 2 चुटकी काली मिर्च डाल के उसको उंगली से थोड़ा थोड़ा चाटते रहेंगे